क्वेश्चन नंबर 6 है आपके सामने। इसमें क्या दिया, द स्पीड ऑफ बोट इन स्टिल वाटर इज 10 किलोमीटर पर आवर, इट कवर्स अ डिस्टेंस ऑफ 45 किलोमीटर इन 6 आवर्स, देन द स्पीड ऑफ स्ट्रीम इज। देखिए अपन को स्पीड ऑफ स्ट्रीम बताना है, मतलब अपन को बताना है वाई, ये दिया है अपन को एक्स, ठीक है। और अप स्ट्रीम का केस रहता है, अप स्ट्रीम में क्या रहता है, अपोजिट डायरेक्शन में जाती है, तो स्पीड क्या आती है, एक्स माइनस वाई, ठीक है। टोटल स्पीड, इसको स्पीड इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस कितना दिया, 45, और टाइम लग रहा है उसको 6 आवर्स। इसको काट लेते हैं, ठीक है। तो ये कटेगा 6 7 जब 42, बचा 3, पॉइंट लगाया, 6 5 जब 30, 7.5 आ गया, ठीक है। एक्स की वैल्यू अपन को दी है क्वेश्चन में कितनी, 10। एक्स की वैल्यू 10 दी है, ये 7.5 इस साइड आ जाएगा, माइनस हो जाएगा इससे, और ये आ जाएगा बाय, ठीक है। 7.5 इसमें से माइनस करेंगे कितना बचेगा, 2.5 बाय, तो बाय की वैल्यू क्या आ गई, 2.5 किलोमीटर पर आवर, ठीक है।